रश्मिरथी के तृतीय सर्ग के भाग 7 में कर्ण की युद्ध के प्रति विकलता को दर्शाया गया है। कर्ण कहता है कि उसकी भुजा बार बार फड़कती है और मन करता है कि मैं तुरंत ही युद्ध में कूद पड़ूं। वह भगवान श्री कृष्ण से कहता है कि हे केशव, युद्ध में अब विलंब न करें और इसे तुरंत शुरू हो जाने दें। कर्ण ने भगवान से अपने रहस्य को युधिष्ठिर से ना कहने का अनुरोध किया। भगवान का चरण स्पर्श करते हुए कहता है कि अब युद्ध क्षेत्र में ही भेंट होगी। कर्ण के जाने के पश्चात भगवान कर्ण की मित्रता पर विस्मित हो उसे धन्य कहते हैं। तो आइए चलते हैं रश्मिरथी के तृतीय सर्ग के भाग 7 की ओर। तुच्छ है राज्य क्या हे केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव, चिंता प्रभूत अत्यल्प हास, कुछ चाक चिक्के कुछ पल विलास, पर वह भी यहीं गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रासादों के कनकाभ शिखर, होते कबूतरों के ही घर, महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है, रहता वह कहीं पहाड़ों में, शैलों की फटी दरारों में, होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप क्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण, नव विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुमधुर कोमल, पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आताप अंधड़ में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावतों में, पीते सो वारी प्रपातों में, सारा आकाश अनय जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फानी बंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुण कृष्णमय पक्षीराज, सिर पर ना चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपत घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपाश काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं, चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं की समरस में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अवसेर नहीं कीजिए केशव, धनु की डोर तन जाने दे, संग्राम तुरत ठन जाने दे, तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। हाँ एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन, मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो छिपा रहिए, वे इसे जान यदि पाएंगे, सिंहासन को टुकराएंगे, साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य, रण में ही अब दर्शन होंगे, शार से चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे, रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शत बार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य, तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान।